हेलो दोस्तों, सैमसंग A52 इसका मॉडल है और इसका जो प्रॉब्लम है यहाँ पे देखो थोड़ा क्रिटिकल प्रॉब्लम है, डिस्प्ले कनेक्टर ख़राब हो चुका है यहाँ पे देखो। और ये कनेक्टर हमारा यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। आपके वहाँ पे हो सकता है, मेरा यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। तो काफ़ी क्रिटिकल प्रॉब्लम और भी ज़्यादा क्रिटिकल हो जाता है जब आपका पास में सामान अवेलेबल नहीं होता है तो। दोस्तों आज हम बताएगा आपका पास में अगर ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है और आपको भी कनेक्टर नहीं मिल रहा है तो कनेक्टर कहाँ से मिल जाएगा, और ये पत्ते में जो कनेक्टर लगा है इसको कितना डिग्री हीट करके निकालना चाहिए और बैठने का टाइम में कितना डिग्री हीट देना चाहिए, ए टू जेड इस वीडियो में बताएगा। तो ये सब जो कनेक्टर है जो पत्ता में लगा रहता है, आपको डिस्प्ले अलग करना नहीं पड़ता है, ये पैनल का साथ ही हो जाता है। इसमें ज़्यादा हीट देना भी नहीं पड़ता है। आप इस कनेक्टर पर 300 डिग्री हीट या तो 290 हीट रख सकते हो ब्लोअर का। इससे ज़्यादा हीट करेगा तो आपका जो पत्ता है ये पत्ता ख़राब हो जाता है, डैमेज हो जाता है, जल जाता है पत्ता, ठीक है ना। तो 290 से लेके 300 का अंदर में हीट रखो और ये कनेक्टर को निकालो, ठीक है। बहुत ही आसान होता है। तो ये कनेक्टर तो हमने निकल दिया है, अभी ये मिलेगा कहाँ पे। तो दोस्तों सैमसंग का जो मदरबोर्ड है यहाँ पे देखो M30, M31, M21, ये सारे मदरबोर्ड में ये कनेक्टर मिल जाता है। और ये रहा इसका कनेक्टर। और ये मदरबोर्ड से जो कनेक्टर हम निकलेगा उस टाइम कितना हीट देना चाहिए, देखो कनेक्टर में अब ज़्यादा हीट नहीं दे सकते क्योंकि 320 हीट रखने से बेस्ट होता है। हो सके तो इससे कम रखो, 5-10 पॉइंट या तो 5 पॉइंट ज़्यादा कर सकते हो। ज़्यादा हीट मत रखो, ज़्यादा हीट रखने से आपका जो प्लास्टिक है ये ख़राब हो जाता है, जल जाता है, ठीक है ना। थोड़ा टाइम लगता है लगने दो, लेकिन 320 में ये आराम से निकल जाता है। और ये पत्ते के ऊपर में जब बैठाएगा इस टाइम आपको जितना कम हो सके उतना हीट रखो, 290 रखो, बेस्ट है, ठीक है, 290। और ज़्यादा हिट करेगा तो आपका कनेक्टर ख़राब हो जाएगा, ठीक है। और ये सैमसंग का सेट का जो डिस्प्ले होता है काफ़ी महंगा होता है और इसमें थोड़ा ध्यान से काम करना पड़ता है, ज़्यादा हड़बड़ी भी नहीं करो, थोड़ा टाइम लगने दो, ठीक है। और यहाँ पे जो मैंने पेस्ट यूज़ किया है इसका मॉडल है UV223। ये पेस्ट मैकेनिक का है। और यहाँ पे देखो ये ऑटोमेटिक बैठ जाता है। अगर 20 में नहीं बैठता है तो आप एक काम कीजिए, ट्वीज़र से थोड़ा सा दबा के इस तरह बैठा दो, ठीक है। हीट रखो 290, ज़्यादा हीट नहीं, ठीक है। थोड़ा सा नीचे की तरफ आ गया था, थोड़ा सा ऊपर करते हैं, बस बस हो गया। तो यहाँ पे देख लिया आपने किस तरह मैंने कनेक्टर को लगा दिया है। मैंने इसमें हीट कितना रखा है, 290, 300 भी नहीं रखा है, 290। जितना कम हो सके उतना हीट रखो। यहाँ पे देखो किस तरह ये परफेक्ट बैठ गया है। ज़्यादा हीट करने से कनेक्टर का पत्ता जो होता है ये पत्ता ख़राब हो जाता है। आपने बहुत सारे ट्राई भी किया होगा और देखा भी होगा शायद। तो दोस्तों आप देखते हैं, फटाफट चेक करते देखते हैं क्या ये सक्सेस हुआ कि नहीं। वीडियो अगर कहीं पे अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मेरा चैनल को। अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल भी है बिग मोबाइल रिपेयर नाम से, उसमें आइए जुड़िए। तो दोस्तों इसी तरह किसी भी मदरबोर्ड में, किसी भी पत्ता में आप लोग कनेक्टर को बड़ी आसानी से रिप्लेस कर सकते हो। कभी भी कनेक्टर, चार्जिंग पिन हो या तो डिस्प्ले कनेक्टर हो, अदर्स किसी भी कनेक्टर, अब उसमें ज़्यादा हीट मत रखो। हाईली
320 हाईली। इससे ज़्यादा हीट देने से आपका कनेक्टर डैमेज हो जाता है, ख़राब हो जाता है, गल जाता है, ठीक है ना। तो दोस्तों फटाफट चेक करते देखते हैं, शायद बैटरी लो। चार्जर लगा के देखते हैं क्या डिस्प्ले में लाइट आ रहा है क्या नहीं। तो यहाँ पे देखो आ गया डिस्प्ले। थैंक यू सो मच।